तूफान मचा पड़ा करप्शन का पूरे देश में। आपको मैं किस्सा सुनाता हूँ, आपको लगेगा अरे भाई आपके बच्चे किस तरह से कितने वल्नरेबल हो गए। आपको पता है कफ सिरप से बच्चे मारे जाते हैं। अभी ना इतने सारे बच्चे मारे गए हैं, उसके बाद शोर मचना शुरू हुआ। लेकिन अगर हम शोर नहीं मचाएंगे तो कभी ठीक ही नहीं होगा। आपको पता है जैसे ना जो कफ सिरप में जो सिरपी जो सब्सटेंस होता है उसको पीजी कहते हैं, उसको प्रोपाइलीन ग्लाइकोल कहते हैं, पीजी। वो उससे वो शुगरी बनाता है, सिरपी बनाता है कफ सिरप को। लेकिन बस कुछ पैसे, थोड़े से पैसे पर बॉटल बचाने के लिए उसमें डीजी डाल दिया जाता है। अब डीजी पता क्या होता है? ये होता है डाइएथाइलिन ग्लाइकोल। अब ना ये वाला जो ग्लाइकोल है ना, ये है डेंजरस, ये है टॉक्सिक, बस थोड़ा सस्ता है बस। अब डाइएथाइलिन ग्लाइकोल वैसे इंडस्ट्रीज में यूज होता है, ब्रेक्स में, ताकि वो जमे ना। और ना ये भी थोड़ा सा स्वीट होता है, ये भी सिरपी होता है। डाल दो, कौन सा पता चल रहा है ना? बच्चे पिएंगे। अब जब ये पिलाया जाएगा तो ये किडनीज को फेल कर देता है, बच्चों को सूसू आना बंद हो जाता है और इतने सारे बच्चे मारे गए।